الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستو، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا خاص فضل اور کرم ہے کہ دین کی نسبت پر اللہ رب العزت نے ہم سب کو اپنے گھر میں بیٹھنے، دین کی باتوں کا مذاکرہ کرنے اور دین اسلام کے سلسلے میں جو باتیں ہم اور آپ جانتے ہیں ان باتوں پر خود عمل کرنے کے ساتھ اپنے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کا جذبہ ہمارے اندر کیسے پیدا ہو، اس کی فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائی. یہ واقعتاً اللہ کا بڑا فضل ہے، بڑا کرم ہے اور احسان ہے. اور سچی بات یہ ہے، خود قرآن بھی کہتا ہے کہ دنیا میں باتیں کرنے والے تو بہت ہیں، طرح طرح کی بات ہوتی ہے، من کی بات، دل کی بات، میری بات، اس کی بات، لیکن سب سے اچھی بات اور سب سے اچھی گفتگو کس کی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. دنیا میں سب سے اچھی بات بس ان لوگوں کی ہے جن کے اندر تین صفت اور تین وصف پایا جاتا ہو. نمبر ایک، وہ داعی الی اللہ ہو. داعی الی اللہ کا مطلب ہے کہ خود دین پر عمل کرنے والا اور دین سے ہٹے ہوئے اپنے بھائیوں کو دین کے راستے پر لانے کی فکر کرنے والا، ان کے پاس جا کر اور دین کی باتیں بتلا کر خیر خواہانہ انداز میں، نصیحت کے انداز میں ان کی تعریف اور توصیف کرتے ہوئے قرآن و حدیث کی روشنی میں ان کو دین کے ساتھ جوڑنے والی باتیں کرنے والا. دنیا کا جو بھی انسان خود دین پر عمل کرے گا اور اپنے دوسرے بھائی کو بھی دین سے جوڑنے کی بات کرے گا تو ان کی یہ بات دنیا کے تمام انسانوں میں سب سے اچھی بات ہوگی. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ، کہ دنیا میں کون ہے جس کی بات اس سے اچھی ہو جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہے، اللہ کے دین کی طرف بلاتا ہے. آج کی یہ مجلس الحمدللہ اسی فکر کے لیے ہے، ہمارا اور آپ کا بیٹھنا بس اسی فکر کے لیے ہے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو داعی بنائے، اور اللہ نے داعی کی بات جو سب سے اچھی قرار دیا ہے، اللہ تعالیٰ ان اچھی بات کرنے والوں میں ہم کو اور آپ کو بھی شامل فرما دے. نمبر ایک، وَعَمِلَ صَالِحًا. دوسری بات یہ ہے کہ اچھی بات آپ کی اس وقت ہوگی اللہ کی نگاہ میں جب آپ دعوت کا کام کریں، دعوت کی بات کریں، لوگوں کو دین سے جوڑنے کی بات کریں. اور دوسرے نمبر پر وَعَمِلَ صَالِحًا، خود بھی نیک عمل کرنے والے ہوں، اچھا عمل کرتا ہو. ہمارے اور آپ کے لیے بہت مرتبہ مشکل یہ ہو جاتا ہے کہ ہم اور آپ الحمدللہ دعوت سے جڑے ہوئے ہیں، ہمارا اور آپ کا ترتیب کے حساب سے وقت گزر رہا ہے، ہر چیز میں جس طرح سے ہمارے بڑے، ہمارے اکابر یا بزرگان دین جس طرح ہم کو کہتے ہیں اسی حساب سے ہم دعوت کے کام کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، کر بھی رہے ہیں، لیکن حالت یہ ہے
कि हमारा खुद अपना अमल अच्छा नहीं है। अगर हमारा अमल अच्छा नहीं है तो फिर दुनिया के अच्छी बातों करने वाले या दुनिया की सबसे अच्छी बात जिन लोगों की करार दिया गया, हम लाख दावत और तबलीग का काम करते रहें, हम खुद अगर नेक अमल नहीं करते हैं तो फिर कुरान करीम की ये बशारत और खुशखबरी हमारे और आपके हक में नहीं होगी। लिहाजा दावत, जिस तरह अल्लाह ताला ने ये फरमाया कि दावत का काम करना है, दावत का काम करने से ये फायदा होगा, उसी तरह से हमको और आपको खुद अपने अमल के इस्लाह की सख्त जरूरत है। अब हम और आप देखें कि हमारा अमल कौन कौन सा है जिस पर हम या तो अमल नहीं कर पा रहे हैं, या हम चोरी कर लेते हैं अमल के हवाले से, हम जमात में जाते हैं, हम दावत और तबलीग का काम करते हैं, लेकिन घर में आने के बाद बीवी बच्चों के साथ हमारा सुलूक अच्छा नहीं है, महल्ले में आने के बाद महल्ले वालों के साथ हमारा सुलूक अच्छा नहीं है, हमारा लेन देन लोगों के साथ अच्छा नहीं है। हम बिजनेस करते हैं लोगों से तो हम अपना उसूल कर लेते हैं, लेकिन जहां हमको पेमेंट करना है वहां वादा पर वादा, वादा पर वादा, और आज नहीं कल, कल नहीं परसों, हम अपने वादे के मुताबिक जिंदगी नहीं गुजारते हैं। याद रखिए, वादे को पूरा करना ये मोमिन की अलामत है, और वादे की खिलाफ वर्जी करना ये मुनाफिक की अलामत है। हदीस में साफ तौर पर आया है, अल मुनाफिक इदा वादा अखलफा, मुनाफिक जब वादा करता है तो उसको पूरा नहीं करता है। हम अभी एक महीना नहीं हुआ होगा, हमारे यहाँ एक साहब है दावत और तबलीग से जुड़े हुए, माशाल्लाह बहुत अच्छा काम भी करते हैं, और वो सिलाई का काम करते हैं। खुद मेरे साथ वाकया पेश आया, एक कपड़ा दिया था सिलने के लिए, मौलाना साहब मैं फला दिन आपको दे दूंगा। चलो भाई ठीक है, नहीं दिया, दो दिन चार दिन तक छोड़ दिया, उसके बाद फिर तकाजा किया, ओहो अच्छा मौलाना मैं ऐसा हो गया था वैसा दे। बाद में मैंने कहा कई मरतबा याद दिलाने के बाद कि भाई आप हमारे बिल्कुल हम लोगों के साथ मिलजुल कर दावत तबलीग का काम करते हैं और वादे को इस तरह से आप निभाते नहीं है, ये तो बुरी बात है, ये अच्छी बात नहीं है। तो उन्होंने कहा कि मौलाना ये भी कोई वादा है क्या? मैंने कहा अरे अगर ये वादा नहीं है तो क्या वादा है, ये वादा नहीं है तो क्या वादा है। तो एक बात निकल गई, मैं ये कह रहा था कि खुद अपना अमल अच्छा हो, लोगों के साथ बिजनेस है, कारोबार है, लेन देन है, अपना घर मकान है, पड़ोसियों के साथ अच्छा सलूक हो, रास्ते के बगल में हमारा घर है, हम रास्ते की सफाई करते हैं या नहीं करते हैं, हम दूसरों के घर के सामने से गुजरे और ये देखे कि इनके घर के सामने बड़ी गंदगी है तो दिल में आता है ये आदमी बड़ा पोहर टाइप का है, ये आदमी बड़ा गंदगी पसंद इंसान है, और खुद हमारे घर के सामने गंदगी का अंबार लगा रहता है, हम इसको न सोचें। मेरे भाइयों, अगर कोई ऐसा करता है इसका मतलब यह है कि वो अमले साले यानी नेक अमल नहीं कर रहा है, और जब नेक अमल नहीं कर रहा है तो अल्लाह की ये बशारत और खुशखबरी फिर उनको मिलने वाली नहीं है। लिहाजा दूसरी बात यह हुई कि दावत और तबलीग में जिस तरह से हम और आप जुड़ते हैं और जिस तरह से हमारी और आपकी फिक्र होती है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशी की बात है। अल्लाह ताला इसमें हम सबको इस्तेकामत नसीब फरमाए, मजबूती के साथ इसको पकड़ के रखने और काम को मजबूती के साथ अंजाम देने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए। उसी के साथ साथ हमको अपने आमाल की भी फिक्र करना है, बल्कि उससे ज्यादा जरूरी है अपने अमल की फिक्र करना। कुरान ने यह कहा है कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, नंबर एक पे अल्लाह ने जो हमको और आपको हुक्म दिया कि अपने आप को पहले जहन्नम की आग से बचाओ, फिर उसके बाद दूसरे की फिक्र करना। इसका यह मतलब नहीं है कि हम अगर बेनमाजी है तो दूसरे को नमाज की दावत नहीं दे सकते हैं, इसका यह मतलब नहीं है, लेकिन जाती तौर पे, पर्सनल तौर पे हर शख्स को ये सोचना चाहिए कि भाई जब हम किसी को नमाज के लिए कहेंगे तो हम खुद नमाज पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते हैं, हम कहीं जाकर दीन की बातें बयान करेंगे, जिन बातों को हम बयान करेंगे उन बातों पर खुद अपना अमल है या नहीं है।
हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आता है कि उन्होंने एक बीड़ी पीने वाले थे, बहुत ज्यादा वो बीड़ी पीते थे। हजरत ने कई मरतबा उनको समझाया कि भाई बीड़ी नहीं पीना चाहिए, बीड़ी नहीं पीना चाहिए, लेकिन वो अल्लाह का बंदा ऐसा था, आदत थी, वो छोड़ नहीं पा रहा था। तो किसी तीसरे ने मौलाना से कहा कि मौलाना आप इतनी मर्तबा इसको समझा चुके, इतनी मर्तबा समझा चुके, अगर पत्थर को इतनी मर्तबा समझाते तो शायद वो भी पिघल जाता और आपकी बात मान लेता, वो भी मान लेता, लेकिन ये अल्लाह का बंदा आपकी बात मानता ही नहीं। हजरत ने फरमाया कि भाई देखो, मैं अगर किसी को नसीहत करता हूं तो हमारा असल मकसद, पहला जो मकसद होता है कि जो मैं नसीहत कर रहा हूं खुद मैं उस पर अमल करता रहूं, और उसके बाद अल्लाह अगर तौफीक दे दे तो ये भी अमल कर ले। तो हम और आप दावत और तबलीग के काम के साथ जुड़े हुए हैं। हमारा और आपका असल एम बड़ों का भी यही कहना है। हजरत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह ने खास तौर पे उनके मलफूजात में बार बार ये बात मिलती है कि हर साथी का असल मकसद ये होना चाहिए कि हमारी इस्लाह हो जाए, हम खुद अच्छे बन जाएं, और अल्लाह ताला हमारे जरिए से अगर किसी को राह रास्त पर ले आता है तो अल्हम्दुलिल्लाह, ये बड़ी अच्छी बात है। तो नंबर एक दावत और तबलीग का काम, और नंबर दो अपने अमल की इस्लाह, अपने अमल को सही करना। अब जितने भी आमाल हैं, चाहे वो नमाज हो, चाहे वो रोजा हो, बड़ों की ताजीम का मसला, छोटों पर शफकत का मसला, एक जगह हम और आप रहते हैं, मुआशरत एक साथ जिंदगी गुजारते हैं, हमसे किसी को तकलीफ न पहुंचे, अगर कोई हमको तकलीफ पहुंचा दे तो हम उनको माफ कर दें, ये सारी बातें इसके अंदर आ जाती है। तीसरे नंबर पर अल्लाह ताला ने फरमाया वकाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन, और उनको मुसलमान होने पर फख्र हो कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हूं, अल्लाह का करम है कि अल्लाह ने मुझे इतना प्यारा दीन अता फरमाया। बहुत से ऐसे मुसलमान हैं, लिबरल किस्म के जो आजकल लोग होते हैं, आजाद ख्याल के जो लोग होते हैं, वो नाम के वास्ते तो मुसलमान होते हैं लेकिन जब किसी डेबिट में चले जाते हैं, किसी टीवी के प्रोग्राम में चले जाए, या किसी नेता के साथ उनको बैठना हो जाए, किसी गैर मुस्लिम के साथ उनको बैठना हो जाए, तो वो अपने इस्लाम को बहुत हद तक छुपाने की कोशिश करता है, कहीं ये जान न ले कि मैं मुसलमान हूं, कहीं मेरी बात से कोई ऐसी बात ना निकल आए कि जिसकी वजह से इस्लाम का ये हो जाए वो हो जाए। मेरे नौजवान साथियों, हम मुसलमान हैं, हमको अपने दीन पर, अपने इस्लाम पर फख्र होना चाहिए कि अल्लाह का खास करम है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हम सबको दुनिया का सबसे बेहतरीन जो मजहब है, सबसे जो अच्छा दीन है, ये अल्लाह ने अपने फजल से और करम से हम सबको अता फरमाया। हमें इस पर अल्लाह का शुक्र भी अदा करना चाहिए, और शुक्र अदा करने के दो तरीके होते हैं। एक तरीका तो यह है कि हम जबान से शुक्र अदा करें, ऐ अल्लाह हम इस पर आपका शुक्र अदा करते हैं। इससे बढ़कर ये तरीका है कि अल्लाह ताला ने जो नेमते इस्लाम हमको और आपको अता की, उस नेमते इस्लाम का, मजहबे इस्लाम का जो तकाजा है, वो मजहब, वो इस्लाम हमसे और आपसे जो चाहता है, उस चाहत को, उस तकाजे को हम और आप पूरा करें, ये शुक्र का सबसे उम्दा और अच्छा तरीका है। तो वकाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन, नंबर एक दावत और तबलीग का काम करे, लोगों को दीन की दावत दे, लोगों को कलमे की दावत दे, नमाज की दावत दे, अच्छे आमाल की दावत दे। नंबर दो खुद अपने आमाल को सही करे, और तीसरे नंबर पर अल्लाह ताला ने फरमाया कि वकाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन, उनको अपने मुसलमान होने पर खुशी हो, उनको अपने मुसलमान होने पर फख्र हो। ये तीनों बातें अगर हम सबके अंदर पैदा हो जाए तो हमारे और आपके लिए जो बशारत और खुशखबरी है, अल्लाह ताला ने उसको पहले बयान कर दिया कि वमन अहसन कौलम मिम्मन दा, कि दुनिया में सबसे अच्छी बात उसी की होगी जिसके अंदर ये तीन बातें, ये तीन काम, ये तीन वस्फ पाया जाता हो।
इंशाल्लाह हम और आप इन तीनों कामों पर अमल करेंगे करेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह ताला ने फिर फायदा बयान किया कि खास तौर पे दावत और तबलीग जो ये काम करते हैं, दीन की दावत का काम करते हैं, दाई है, उनको क्या फायदा मिलेगा। एक फायदा और बशारत तो शुरू में बयान कर दिया, बाद में दूसरी आयत में अल्लाह ने उसके बाद ही फरमाया कि ला तस्तविल हसनतु वल सय्या। दो तरह के काम है दुनिया में, कुछ काम अच्छे हैं कुछ काम बुरे हैं, नेकी के काम हैं और बुराई के काम हैं, दोनों बराबर नहीं हो सकते। कुरान ने इस बात को मुख्तलिफ अंदाज से, मुख्तलिफ तरीकों से, मुख्तलिफ जगहों पर बयान किया। कहीं पर यह कहा कि एक वो आदमी है जो अंधा है, दूसरा वो है जो देखने वाला है, ये दोनों बराबर नहीं हो सकते। कहीं पर यह कहा कि जाहिल और आलिम बराबर नहीं हो सकते। कहीं पर यह कहा कि जुल्मत यानी तारीकी और नूर यानी रोशनी ये बराबर नहीं हो सकते। मुख्तलिफ तरीकों से और मुख्तलिफ अंदाज से एक ही बात को अल्लाह ने बयान किया, उसी को यहाँ इस आयत के बाद बयान फरमाया ला तस्तविल हसनतु वल सय्या। ये जो दावत का काम है, ये जो अपने आमाल को सही करने का काम है और अपने इस्लाम पर फख्र की बात है, ये अच्छी बात है, ये नेकी का काम है, ये उम्दा उम्दा बातें हैं, ये अच्छाई वाला रास्ता है। और दूसरे जो रास्ते हैं, दूसरों को अच्छे रास्तों से हटा देना, खुद गुनाहों के काम में मुलव्विस हो जाना, बेईमानी करना, झूठी कसमें खाना, धोखा देना वगैरह वगैरह, ये बुराई के रास्ते और बुराई के काम हैं। नेकी के काम और बुराई के काम कभी भी बराबर नहीं हो सकते। ला तस्तविल हसनतु वल सय्या। आगे अल्लाह ताला ने बयान फरमाया, लेकिन ए मुसलमानों याद रखो, याद रखो, जिस गांव में रहोगे, जिस समाज में रहोगे, जहां भी रहोगे, हर जगह तुमको दोनों तरह के लोग मिलेंगे, दोनों तरह के लोग मिलेंगे। कुछ लोग अच्छे भी होंगे और कुछ लोग बुरे भी होंगे। कुछ अच्छाई वाले रास्ते पर चलने वाले होंगे और कुछ बुराई वाले रास्ते पर चलने वाले होंगे। बल्कि अगर तुम अच्छा काम करोगे तो तुम्हारा वो नेगलेक्ट करेगा, वो तुम्हारी बुराई गीबत लोगों में बयान करेगा, तुम्हारा पैर पकड़ के वो खींचने की कोशिश करेगा। खुद दावत और तबलीग के काम से जुड़े हुए नहीं है, खुद इस काम से मुनासिबत और ताल्लुक नहीं है। अगर आपकी निस्बत है और आपका ताल्लुक है तो वो चाहेगा कि ये अल्लाह का बंदा ये क्यों ये काम करता है, किसी तरह से ये भी ये काम छोड़ दे ताकि मैं बिल्कुल आजादाना तौर पे गुनाह का जो काम करना चाहूं वो कर लूं, कोई मुझको रोकने वाला ना हो। अल्लाह ताला ने फरमाया, साफ तौर पे कुरान जो भी कहता है बिल्कुल सही कहता है और हमारे समाज मुआशरे की अक्कासी करता है। इदफा बिल्लती हिया अहसन। अब आपकी जिम्मेदारी यह है कि 100 में से 5 आदमी हो सकता है आपका हम ख्याल हो, नमाजी हो, दावत के काम से जुड़े हुए हो, 95% इस काम से जुड़े हुए नहीं है, जुड़े हुए नहीं है। इसका ये मतलब नहीं है कि उसको तिरछी निगाह से देखना है, अरे वो क्या करेगा यार, वो तो जहन्नमी आदमी, वो तो जहन्नम में जाएगा। हाँ, खबरदार खबरदार, कभी भी आपको ऐसे आदमियों के बारे में इस तरह का नजरिया और ख्याल अपने दिल में पैदा नहीं करना है। अल्लाह कब किसके साथ करम का रहम का मामला कर दे, ये अल्लाह का मामला हम और आप नहीं जानते। अबू दाऊद शरीफ की एक रिवायत है, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मूसा अलैहिस्सलाम की कौम बनी इसराइल के अंदर 2 आदमी था, एक आदमी बड़ा नेक था और एक आदमी इंतहाई गुनहगार बदकार था, लेकिन दोनों में बड़ी पक्की दोस्ती थी, बड़ी पक्की दोस्ती थी। अब जो नेक आदमी था वो बुरे इंसान को, गुनहगार को बार बार नसीहत करता था, यार तुम ये सब क्या काम करते हो, इस तरह का काम नहीं करना चाहिए, हाँ ये सब काम छोड़ दो, नसीहत करता था, बड़ी अच्छी बात, बार बार नसीहत करता था। जब वो नहीं सुधर रहा था, अच्छे रास्ते पर नहीं आ रहा था, तो एक मर्तबा मूड में आकर, गुस्से में आकर कह दिया कि खुदा की कसम अल्लाह तुमको माफ नहीं करेगा और अल्लाह तुमको जन्नत में नहीं देगा, जन्नत में दाखिल नहीं करेगा।
अबू दाऊद शरीफ की रिवायत है, बाद में दोनों का इंतकाल हुआ, दोनों मर गए। मरने के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने वो जो नेक बंदा था उसको अपने पास बुलाया और बुलाकर ये कहा कि अच्छा तुम ये बताओ कि मखलूकात जितने भी है, जितने भी दुनिया में हमने जिस जिसको भी पैदा किया, उसको रिस्क देने का मालिक तुम हो या मैं, कौन रिस्क देता है? तो उसने कहा कि अल्लाह आप रिस्क देते हैं, बिल्कुल आप देते हैं, इसमें कोई शक नहीं। कहा अच्छी बात है। दूसरी बात यह है कि किसी को माफ करने का इख्तियार और अधिकार ये मेरे पास है या किसी और के पास है? कहा बिल्कुल आप ही के पास है, आपके अलावा लिमनिल मुल्क अल्याम लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, कयामत के दिन और किसका चलेगा? अल्लाह के अलावा और किसी का नहीं चलेगा। ऐ अल्लाह जिसको चाहेंगे माफ करेंगे, जिसको नहीं चाहेंगे माफ नहीं करेंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया फिर इन सब बातों को जानने के बावजूद तुमने उसको क्यों कहा था कि अल्लाह तुमको माफ नहीं करेगा, अल्लाह तुमको जन्नत में दाखिल नहीं करेगा? तुम्हारे ये कहने की वजह से मैंने तुम्हारे लिए जहन्नम का फैसला किया और उस गुनहगार बंदे के लिए मैंने जन्नत का फैसला किया। इसलिए हमारा और आपका जो मतलब चलते फिरते उठते बैठते, हमारी और आपकी जो सोच और फिक्र होनी चाहिए कि जो हमारे काम के साथ जुड़ा हुआ है हम उसको अच्छा समझें, जो हमारे काम के साथ जुड़ा हुआ नहीं है हम उसको बुरा समझें। अल्लाह के वास्ते ये कभी नहीं होना चाहिए, बल्कि क्या होना चाहिए? इदफा बिल्लती हिया अहसन, जो बुराई के रास्ते पर चल रहा है, जिसके अंदर गुनाह करने की आदत पड़ गई, आप उसको समझाइए, बार बार समझाइए। और कैसे समझाइए? इदफा बिल्लती, बिल्लती मुफस्सिरीन ने लिखा है बितरीकतिल्लती हिया अहसन, उम्दा तरीके से, अच्छे तरीके से आप उसको समझाइए। ये नहीं के गश्त में गए, एक आदमी के बारे में हम जानते हैं कि ये दारू पीता है, शराब पीता है, चोरी करता है, दुनिया के मुख्तलिफ किस्म के गुनाहों में मुलव्विस है। अब हम उनके पास गए, वो बेचारा हमसे और आपसे आकर मिला, और मिलने के बाद हमने ये कहना शुरू कर दिया, भाई कब तक चोरी करोगे, कब तक शराब पियोगे, कब तक जुआ खेलोगे? खबरदार, उनके गंदे काम का तस्करा नहीं करना है। अगर आप उनके गंदे काम का तस्करा करते हैं, इसका मतलब यह हुआ कि आप उनको आग दिला रहे हैं। और एक दाई का यह काम नहीं है कि मदऊ को यानी सामने वाले को उसकी किसी गलती पर आग दिलाए। अगर उनके अंदर 100 बातें हैं और उनमें से 99 बातें गंदी है, गुनाह वाली बात है, एक बात तो होगी अच्छी, उसी अच्छी बात को बुनियाद बनाकर और आप दीन की दावत दीजिए, नमाज की दावत दीजिए, मस्जिद आने की दावत दीजिए, इंशाल्लाह जरूर भी जरूर फायदा होगा। एक साहब ने एक छोटा सा कभी वाकया लिखा था, मैंने पढ़ा था कि एक मुसलमान था, उसका नाम था सईद, सईद, और वो गांजा पीता था, चर्स वगैरह इस्तेमाल करता था। दावत तबलीग के साथियों ने मेहनत की, अल्लाह का करम हुआ, माशाल्लाह वो सही रास्ते पर आ गए। और फिर 3 दिन चिल्ला वगैरह वगैरह तरतीब से वो अपना वक्त लगाने लगा। अब क्या हुआ, उस मोहल्ले के आदमी ने उनको बुनियाद बनाया, कहीं भी जाते थे उसको लेकर जाते थे, अरे यार आपकी जिंदगी क्या है, ये देखिए ये हमारे सईद चर्सी है, क्या ये सईद चर्सी है, यानी ये पहले चर्स मतलब गांजा वगैरह पिया करते थे, दावत और तबलीग में जाने के बाद देखिए सब बुरे अमाल को इन्होंने छोड़ दिया, कितना अच्छा बन गया। अब उसका तारुफ लोगों के दिल में और लोगों के जहन, जो बेचारा नहीं भी जानता था कि ये कभी गांजा तारी वगैरह पीता था, उनको भी गोया के इल्म दे रहे हैं कि ये पहले इस तरह का काम करते थे। कितनी तकलीफ होगी उनको, भाई मैं उन कामों से तौबा कर चुका हूं, अच्छे रास्ते पर आ चुका हूं, लेकिन अब मेरा नाम उन्हीं कामों का हवाला देकर और उन्हीं कामों की तरफ मंसूब करके, निस्बत करके और लोगों के सामने मेरा इंट्रोडक्शन और तारुफ कराया जा रहा है, ये अच्छा तरीका नहीं है। इदफा बिल्लती हिया अहसन, आपके घर में अगर कोई बेनमाजी है, प्यार भरे अंदाज में आप उसको समझाइए, मोहब्बत के साथ समझाइए, आज नहीं कल, कल नहीं परसों, इंशाल्लाह एक न एक दिन जरूर वो समझेगा।
अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी हमारे और आपके सामने हदीस की किताबों में आता है कि एक शख्स के पास 70 मर्तबा वो कलमे की दावत लेकर गए, 70 मर्तबा कलमे की दावत लेकर गए। जिनके पास गए उनको गुस्सा आ गया और उन्होंने कहा कि ए मोहम्मद, अगर इसके बाद किसी दिन भी तुम मेरे घर में ये बात लेकर आओगे तो मुझसे बुरा और कोई नहीं होगा। किसी दिन भी अगर मेरे घर में आओगे, ये जो लफ्ज है इस पर जरा सा ध्यान दीजिएगा कि ए मोहम्मद इसके बाद किसी दिन भी अगर आओगे, इसका मतलब ये नहीं है कि दिन में आओगे तो मैं बुरा हूं, रात में आओगे तो बुरा नहीं हूं। इसका मतलब है कि मेरे पास कलमे की दावत लेकर कभी भी मत आना। मतलब इसका यही होता है, हर जगह के समाज में मुआशरे में यही मतलब होता है। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहरहाल उनके बेदीन होने की एक कुढ़न थी, दीन पर लाने की फिक्र थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 71वीं मर्तबा, 70 के बाद 71, 71वीं मर्तबा उनके पास गए और रात के वक्त गए और जाकर यही कहा कि मेरे चचा या भाई जो भी कहना था, आप कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाइए, कुल ला इलाहा इल्लल्लाह, कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाइए, सारी कामयाबी आपके लिए। उन्होंने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैंने तुमको मना नहीं किया था कि कभी भी तुम मेरे पास इस दावत को लेकर नहीं आया, नहीं मत आना। अल्लाह के प्यार रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी मासूमियत के साथ जवाब दिया कि मेरे चचा, आपने तो ये फरमाया था कि किसी दिन भी अगर आओगे तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। चचा, मैं दिन में नहीं आया, मैं तो रात के वक्त आपके पास आया, रात के वक्त आया हूं। ये जो जुमला था दिल से था, दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकते परवाज मगर रखती है। अल्लाह बेहतर जानता है उस शख्स पर ऐसा असर हुआ, उन्होंने सोचा कि वाकईतन ये हमारा खैरखा है और ये कितनी प्यार और मोहब्बत के साथ मेरे पास आता है, मैं कभी गाली देता हूँ, टुकरा देता हूँ और कुछ का देता हूँ, यकीनन ये शख्स अच्छा इंसान है। उसी वक्त कहा कि मेरे भतीजे, तुम बढ़ाओ अपना हाथ और कलमा पढ़ाकर मुझे भी मुसलमान बना दो। मेरे नौजवान साथियों, दाई का वस्व यही है, इदपा बिल्लती ही हसन। अगर आप बुराई को अपने समाज से खत्म करना चाहते हैं तो आपको उम्दा तरीका, अच्छा तरीका इख्तियार करना पड़ेगा। अब वो अच्छा तरीका क्या क्या हो सकता है, आप उसको अपने जहन में सोचिए, आपस में मशवरे में इस बात को लाइए। बुराई को बुराई से अगर आप काटना चाहें, गलत तरीके से अगर आप खत्म करना चाहें, तो हो सकता है कि वो खत्म हो जाए, लेकिन बहरहाल ये दावत और तबलीग के उसूल के खिलाफ होगा। उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया, फइदल लदी बैनका व बैनहु अदावा कअन्नहु वलीयुन हमीम। ये जो आखिरी जुमला है दूसरी आयत का, इसको याद रख लीजिए और इंशाल्लाह मेरी बात खत्म हो जाएगी। कि देखो, हो सकता है कभी तुम्हारे दिल में ये ख्याल आए कि भाई अल्हम्दुलिल्लाह हम सब नमाजी हैं और वो बेचारा आज तक मस्जिद में नहीं आया, हम उसके पास दीन की दावत लेकर जाएंगे, कहीं ऐसा ना हो कि वो हम पर नाराज हो जाए, कहीं ऐसा ना हो कि वो हमको दो चार गाली दे दे, कहीं ऐसा ना हो कि वो हमको डांट डपट कर अपने दरवाजे से भगा दे। हाँ, अल्लाह ताला ने साफ तौर पर फरमाया, फइदल लदी बैनका व बैनहु अदावा कअन्नहु वलीयुन हमीम। अगर तुम्हारे और उसके दरमियान दुश्मनी भी होगी, तुम्हारे और उसके दरमियान दुश्मनी भी होगी, मुफस्सिरीन ने लिखा है कि एक मुसलमान और एक काफिर है, गैर मुस्लिम भाई है, एक मुसलमान अगर गैर मुस्लिम के पास कलमे की दावत लेकर जाएगा तो दो फायदे में से एक जरूर मिलेगा, या तो आपकी दावत पर वो लब्बैक कहेगा और वो भी कलमा पढ़कर मुसलमान हो जाएगा, और अगर खुदा ना खास्ता वो मुसलमान नहीं होता है तो दावत की बरकत ये होगी, तबलीग की बरकत ये होगी कि आपसे जो दूरी है, आपसे जो नफरत है और आपके साथ जो दुश्मनी रखता है, जब आप उसके पास खैरखाहाना बात लेकर जाएंगे और दिल से उनके साथ गुफ्तगू करेंगे तो ये जो दुश्मनी है, ये जो दूरी है, ये जो अदावत है, कीना है, कम से कम ये तो जरूर खत्म हो जाएगा। ये कुरान की बात है हमारी और किसी आलिम की बात नहीं है, और सच्ची बात है। एक बहुत बड़े दाई जिनके हाथ पे बेशुमार लोगों ने कलमा पढ़ा, उन्होंने खुद बतलाया
कि मौलाना साहब, बहुत सारे उलमा थे, मजलिस थी, फरमाया कि जितने लोगों को मैंने इस्लाम की दावत दी, नमाज की नहीं फरमाया, गैर मुस्लिम को, हाँ, जितने लोगों को मैंने ईमान की दावत दी, कलमे की दावत दी, आज तक किसी ने उसको नहीं ठुकराया। सिर्फ एक शख्स ऐसा मिला जिसने ये कहा कि मौलाना साहब, बात तो आप अच्छी कर रहे हैं, लेकिन मेरा अपना एक मिजाज है, मैं अपने एक तरीके पर चल रहा हूँ, आप मुझको इसी तरीके पर रहने दीजिए और इस तरह की बात मेरे सामने न कहें तो ज्यादा अच्छा है। तो एक शख्स ऐसा मिला, लाखों में कोई ऐसा मिलेगा तो मिलेगा, वरना कुरान ने जो कहा वो 100% सही है कि अगर आपके मोहल्ले में कोई गुनाह के काम में मुलव्विस है, हत्ता के नमाजी से अगर उसको नफरत है, दावत के काम करने वालों से अगर दुश्मनी है, और आप प्यार और मोहब्बत के साथ उनके पास जाएंगे, तो चाहे वो आपकी बात को कबूल करे या ना करे, लेकिन इंशाल्लाह उनके दिल की नफरत, दुश्मनी, कीना, बुग्ध, हसद, ये सब इंशाल्लाह एक वक्त आएगा कि खत्म होकर रहेगा, और आपकी दावत में एक वक्त आएगा कि वो आपका बेहतरीन साथी बनेगा, आपके साथ बैठेंगे, गश्त में जाएंगे, और अल्लाह ने चाहा तो वक्त भी लगाएंगे। कुरान करीम की ये दो आयत अचानक मेरे जहन में आई, क्योंकि मैं इस मूड में नहीं था, मेरी तबीयत भी उतनी अच्छी नहीं, आप सबकी दुआ से अल्लाह ने सेहत दी, मैं बहुत ज्यादा बीमार पड़ गया था, तकरीबन 2 महीने से मैं कहीं पर बात नहीं किया, कोई बात नहीं की। यह आपके अमीर साहब ने मुझसे दरख्वास्त की, इसलिए एक आखिरी बात जो वाकईतन बहुत गौर से सुनने और फिक्र करने की बात है। मैं कल ही एक मैगजीन पढ़ रहा था, मेरे मुसलमान भाइयों, हमको अपने मुसलमान होने और अपने इस्लाम पर ऐसा लगता है कि शायद उतना फख्र और उतनी खुशी नहीं है जितनी होनी चाहिए। आज दुनिया के लोग, और दुनिया को छोड़िए, खुद हिंदुस्तान जैसे माहौल में, हिंदुस्तान जैसी जगह में, जहां आए दिन मुस्लिम और गैर मुस्लिम का कुछ ना कुछ हंगामा होते रहता है, आज भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से लोग ऐसे हैं जो कुरान से करीब हो रहे हैं, इस्लाम से करीब हो रहे हैं। हजरत मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नोमानी साहब दामत बरकातहू, बहुत से हजरात ने देखा होगा, नाम सुना होगा, मुस्लिम बरतुल्ला बोर्ड के वो बड़े मेंबर, शायद तर्जमान भी है, और किसी तरीके से इंटरनेशनल आलिम है। उनकी सफर की एक कारगुजारी में कल पढ़ रहा था कि हिंदुस्तान में जो कुछ हो रहा है, मैं सियासत में नहीं जा रहा हूं, ऐसा मत समझिएगा, खास तौर पे यहाँ जो ऊंची जाति के लोग हैं पूरे मुल्क को अपने कंट्रोल में लेने की कोशिश कर रहे हैं, तो अब मुसलमानों पर इसकी वजह से परेशानी, दलित पर परेशानी, वगैरह वगैरह, तो मुसलमान और दलित और ब्राह्मण वगैरह को छोड़कर बाकी लोगों को एक प्लेटफॉर्म पर कैसे लाया जाए, इसकी फिक्र अल्हम्दुलिल्लाह बहुत तेज हो रही है। इसी हवाले से सिख जो एक कौम है और बहुत मेहनती और जफाकश, और पूरी दुनिया के तमाम मुल्कों में आपको ये लोग मिलेंगे, हाँ आपको ये लोग मिलेंगे, तो सिख के 5 जत्थेदार, यानी समझ लीजिए कि उनका 5 मरकज है, सिखों का पूरे इंडिया में 5 मरकज है, उनमें से 2 मरकज के जो जिम्मेदार है उनके पास हजरत गए थे, 2-4-10 आदमियों को लेकर, कुछ गैर मुस्लिम भी थे, वो भी थे। मुझे ये सिर्फ बतलाना है कि दुनिया, हमारे दुनिया के लोग, खास तौर पे गैर मुस्लिम, हमारे और आपके इंतजार में हैं कि मुसलमानों, तुम अपने मजहब पर सही से अमल करते हुए मजहब की दावत लेकर मेरे पास आओ, आओ, मैं तैयार हूं तुम्हारा दीन कबूल करने के लिए। हमारी और आपकी बदकिस्मती है कि हम आपस में अपने में इतने उलझे हुए हैं कि मुसलमानों से निकलकर गैर मुस्लिम तक जाना नहीं हो पा रहा है जिस तरह होना चाहिए। तो खैर, मौलाना ने जो अपने सफर की कारगुजारी लिखी तो बतलाया कि 2 मरकज के जो जिम्मेदार है उनसे मुलाकात हुई, ऐसा लग रहा था कि वो तो हम लोगों से वैसे ही मिलेंगे रस्मी तौर पे, लेकिन फरमाया कि जब उनको पता चला कि हम लोग आए हैं तो आगे बढ़कर आकर इस्तकबाल किया और अपने घर में लेकर गए,
मेहमानदारी जो करना था आला किस्म का वो किया ही। बात जो शुरू हुई तो उन्होंने ये कहा कि मौलाना साहब पता है मैंने जो अपना डॉक्टरियट यानी क्या कहते उस पीएचडी, मैंने जो अपना पीएचडी किया है, हमारा जो पीएचडी का मतलब मौजू था वो ये था कि अल्लाह ताला के जो 99 नाम है, देखिएगा अल्लाह ताला के जो 99 नाम है कुरान में हदीस में, वो नाम और हमारे सिख मजहब के अंदर जो ईश्वर के नाम हैं, इन्हीं नामों की तहकीक पर मैंने पीएचडी किया, इन्हीं नामों की तहकीक पर मैंने पीएचडी किया। तो इसके लिए मुझे बार बार कुरान पढ़ना पड़ा, बार बार इस्लामी किताबों का मुताला करना पड़ा। अब मेरी हालत यह है कि मैंने जब कुरान को पढ़ा और बार बार कुरान को पढ़ा तो मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि इस दुनिया में कुरान से बढ़कर और कोई सच्ची किताब नहीं है। ये कौन कह रहा है? सिखों के दो मरकज के जिम्मेदार कह रहा है। और उन्होंने ये कहा कि फिर मैं कुरान से इतना करीब हुआ कि मैंने अपनी जबान में, शायद गुरमुखी जबान या कुछ कहते हैं, इस जबान में मैंने कुरान का ट्रांसलेशन किया। एक गैर मुस्लिम सिख आदमी और वो कुरान का तर्जमा कर रहा है, कुरान का ट्रांसलेशन कर रहा है। फिर फरमाया कि मौलाना साहब आप कभी मक्का गए मदीना गए? तो मौलाना ने कहा मैं तकरीबन 18 साल या 13 साल तक मदीने में रहकर मैंने पढ़ा। तो वो मक्का और मदीने की जो बात करता था, मक्का और मदीने का जो नाम लेता था, इतनी अकीदत और एहतराम के साथ लेता था कि हम मुसलमान भी मक्का और मदीने का नाम उतना एहतराम से नहीं लेते हैं। मेरे नौजवान साथियों, ये सुनाने का सिर्फ और सिर्फ मकसद ये है कि अपने आप के मुसलमान होने पर फख्र कीजिए, खुद इस्लाम को मजबूती से पकड़िए, अपने गांव समाज के लोगों तक दावत लेकर जाइए, पूरे इलाके के लोगों के पास दावत लेकर जाए, पूरी दुनिया के लोगों के पास दावत लेकर जाए। ये वक्त बिल्कुल करीब है कि अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाह उस हदीस का मिसदाक और वो हदीस सादिक आएगी। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर कच्चे पक्के घर में इस्लाम दाखिल होकर रहेगा, हर पक्के कच्चे घर में इस्लाम दाखिल होकर रहेगा। दुआ ये कीजिए कि अल्लाह ताला हर पक्के कच्चे घर में इस्लाम को पहुंचाने का हमको और आपको जरिया और वास्ता बना ले, दीन की दावत के लिए हमको और आपको कबूल फरमा ले। अल्लाह ताला अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।